हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू सोना और वसी केपी चैनल। और आप सब कैसे हैं? आई होप सब अच्छे होंगे, अपने घर में सेफ होंगे। मेरा नाम है संतोष, जैसे कि आप सभी जानते हैं, पर मैं बताती हूँ नए लोगों के लिए। और यहाँ पर कर रही हूँ मैं नोनू के साथ मस्ती। उसको खिला रही थी खूब। बारिश का मज़ा ले रहे थे दोनों माँ बेटा। कह रहा था मम्मी जी मुझे झुला लो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना। इसी के साथ इस वीडियो करती हूँ यहीं पर एंड।